जय जगन्नाथ दर्शक बंधु पाणीपाग अपडेट को स्वागत। माड़ी आसुची भयंकर बात्या स्थलभाग छुईबा समय अर्थात लैंडफॉल करने समय घंटा प्रति 110 किमी बेगरे पवन बहिब। दक्षिण ओडिशा और उत्तर आंध्र प्रदेश को हाई अलर्ट। दक्षिण ओडिशा रे अत्यंत प्रबल प्रबलरू अति प्रबल अति भीषण वर्षा हेब। वर्षा सहित घंटा प्रति 80 किमी बेगरे पवन हेबार संभावना रही। तेणु समस्त को सतर्क और सचेतन रहिबाको परामर्श दिया जायछि। संभाव्य बात्या मुंथा 28 तारिख रे आंध्र प्रदेश उपकूल रे लैंडफॉल करिबो बोली पाणीपाग विभाग आकलन करथिले मध्य ओडिशा रे 3 दिन प्रबलरू अति प्रबल वर्षा हेबार संभावना रही। 28 और 29 तारिख रे अति भीषण अत्यंत प्रबल वर्षा हेब। दक्षिण ओडिशा रे अत्यंत प्रबल प्रबलरू अति प्रबल अति भीषण वर्षा हाराहारी 20 सेंटीमीटर रु अधिक वर्षा हेब। तेबे बात्या जनित वर्षा और पवन जोगु ओडिशा रे क्षयक्षतिर आशंका थिबारु मुकाबिला लागि राज्य सरकारक पक्षरु व्यापक प्रस्तुति होईछि। रविवार राजस्व और विपर्यय परिचालना मंत्री सुरेश पूजारी बैठक डाकी स्वतंत्र रिलीफ कमिशनर और समस्त जिलापाल सहित आलोचना करिसेंति। सारा राज्य में वर्षा संभावना रही बेले अधिक प्रभावित हेबाकु थिबा जिला मालकानगिरी, कोरापुट, रायगड़ा, गंजाम, गजपति, कंधमाल, कलाहांडी और नवरंगपुर को रेड जोन रे रखाई आवश्यक पदक्षेप निया जाउछि। बात्या प्रभावित हेबाकु थिबा जिलार सरकारी कर्मचारी छुट्टी बातिल सह समस्त स्कूल बंद रखिबा पई निर्देश दिया जाइछि। एथिसहित एही सबु जिलागुड़िकरे समस्त अंगनवाड़ी को 2 दिन बंद रखिबाकु निर्देश दिया जाइछि। आश्रय स्थल प्रस्तुत रहितबा बेले लोकंकु स्थानांतर पई संपृक्त जिलापालंकु कुहा जाइछि। तुरंत उद्धार कार्य, रास्ता सफा, जल निष्कासन को गुरुत्व दिया जाइछि। भूस्खलन संभावित अंचल पाई मध्य स्वतंत्र निर्देश दिया जाइछि। दक्षिण पूर्व बंगोपसागर रे सक्रिय थिबा अवपात रविवार गभीर अवपात रे परिणत होइछि। आम्भे पाणीपाग विभाग पक्षरु जारी कराଯାଇथिबा बात्यार गतिपथर चित्र देखाउछु। देखंतु बात्या किभଳି जाई केउठी लैंडफॉल करिवो। दक्षिण पूर्व बंगोपसागर रे सक्रिय थिबा अवपात रविवार गभीर अवपात रे परिणत होइछि। संध्या सुधा यह गोपालपुर ठारू 930 किमी दक्षिण पूर्व दिगरे रही बल गोटाउछि। यह क्रमशः पश्चिम उत्तर पश्चिम दिगरे 6 किमी बेगरे गति करुथिबा बेले सोमवार दक्षिण पश्चिम एवं संलग्न पश्चिम केंद्रीय बंगोपसागर उपरे बात्या मुंथारे परिणत हेबार संभावना रही। यापर उत्तर पश्चिम दिगरे गति करी 28 तारिख मंगलवार सकाळ सुधा भयंकर बात्या किंबा सीरियस साइक्लोनिक स्टॉर्म रे परिणत हेबो। परे उत्तर उत्तर पश्चिम दिगरे आगक बढ़िबा सह मंगलवार संध्या किंबा राति आंध्र प्रदेश काकीनाडा पाखापाखि मछलीपट्टनम एवं कलिंगपट्टनम मध्य उपकूल अतिक्रमण करिवार संभावना रही। एही समय घंटा प्रति पवन बेग 90 रु 100 किमी रहिबो एवं झटका पवनर गति 110 किमी पर्यंत रहिबो बोली आंचलिक पाणीपाग विज्ञान केन्द्र पक्षरु सूचना दिया जायछि। बात्या आंध्र उपकूल में माड़ हेबार संभावना थिबारु ओडिशार एहार प्रभाव कम रहिबो। मात्र राज्य में प्रबलरू अति प्रबल वर्षा हेबो बोली पाणीपाग विभाग आकलन करिबा परे एहाकु नै राज्यवासी विशेषकर चाषीकूलक मध्य चिंता बढ़ी। 27, 28 और 29 तारिख रे राज्य में प्रबल वर्षा हेबो। विशेषकर दक्षिण और उपकूल ओडिशा रे वर्षार प्रभाव अधिक रहिबो। गंजाम, गजपति, रायगड़ा, कोरापुट, मालकानगिरी, नवरंगपुर, कंधमाल, नुआपड़ा, कलाहांडी और बौद्धरे सर्वाधिक प्रभाव रहिबार संभावना रही। सेहीपरि खोर्धा, पुरी, नयागढ़ जिलागुड़िक मध्य प्रभावित हेबा नै पूर्वानुमान कराଯାଇଛି। प्रबल पवन जोगु उद्यान कृषि एवं धान फसलर क्षति होइपारे। सेहीपरि कच्चा घर, कांथ एवं कुड़ियार सामान्य क्षति, विद्युत एवं जोगाजोग लाइनर सामान्य क्षति, कच्चा एवं पक्का रास्तार सामान्य क्षति, गछडाल भांगिबा, गछ उपुड़िबा, गछ पड़ी रास्ता अवरोध हेबा, तलिया अंचल में पानी जमी रहिबा, स्थानीय भूस्खलन, माटी अतड़ा खसिबा आदि प्रभाव पड़ी पारे। पहाड़िया अंचल में भूस्खलन हेबार संभावना अधिक रही।
एहासह बात्या समय ओडिशारे पवनर बेग 60 रु 70 किमि रहिबो। झटका पवन घंटा प्रति 80 किमि रहिबो। पवनर बेग को नहीं समुद्र मध्य अशांत रहिबो। तेणु 30 तारिख पर्यंत मत्स्यजीवी को समुद्र को जावाक बारण करा जायछि। सोमवार 27 तारिख सकाळ ठारू मंगलवार 28 तारिख सकाळ पर्यंत जारी पाणीपाग सूचना अनुसार एही समय ओडिशा रे 8टी जिला कंधमाल, कलाहांडी, नवरंगपुर, गंजाम, गजपति, रायगड़ा, कोरापुट, मालकानगिरी को ऑरेंज वार्निंग जारी करा जायछि। एही 8 जिले में प्रबल रु अति प्रबल वर्षा सह पवन हेब। हाराहारी 12 रु 20 सेंटीमीटर पर्यंत वर्षा हो पारे। सेहीपरि नुआपड़ा, बलांगीर, बौद्ध, नयागढ़, कटक, केन्द्रापड़ा, जगतसिंहपुर, खोर्धा, पुरी आदि जिले में प्रबल वर्षा हेबा नै येलो वार्निंग दिया जायछि। सोमवार रु मंगलवार सकाळ पर्यंत वर्षा समय गजपति, गंजाम एवं पुरी जिले में घंटा प्रति 30 रु 40 किमि पर्यंत पवन बहिबा नै सतर्क जारी करा जायछि। मंगलवार बात्या स्थलभाग अतिक्रमण करने समय ओडिशा रे प्रबल रु अति प्रबल अति भीषण वर्षा हेब। एथिपाई मंगलवार 28 तारिख सकाळ ठारू बुधवार 29 तारिख सकाळ पर्यंत गंजाम, गजपति, रायगड़ा, मालकानगिरी और कोरापुट जिला को रेड अलर्ट जारी करा जायछि। एही सब जिले में हाराहारी 20 सेंटीमीटर रु अधिक वर्षा हो पारे। एही समय पवनर बेग घंटा प्रति 60 रु 70 किमि पर्यंत रहिबो। झटका पवन 80 किमि पर्यंत रहिबो। एतिसह कलाहांडी, नवरंगपुर, कंधमाल, नयागढ़, खोर्धा, पुरी जिला को प्रबल रु अति प्रबल वर्षा नै ऑरेंज वार्निंग जारी होईछि। एही समय एही सब जिले में घंटा प्रति 50 रु 60 किमि बेगरे पवन बहिबो। एपरिकी पवन बेग 70 किमि होई पारे बोली पूर्वानुमान करा जायछि। अन्य समस्त जिलागुड़िकरे प्रबल वर्षा नै येलो वार्निंग दिया जायथिबा बेले पवनर बेग घंटा प्रति 40 रु 50 किमि मध्य रहिबो बोली सूचना दिया जायछि। सेहीपरि बुधवार 29 तारिख सकाळ ठारू गुरुवार 30 तारिख सकाळ पर्यंत मालकानगिरी, कोरापुट, रायगड़ा, नवरंगपुर, कलाहांडी जिले में अत्यंत प्रबल अति भीषण वर्षा हेबार संभावना थिबारु रेड वार्निंग जारी करा जायछि। एही सब जिले में पहाड़िया अंचल में माटी अतड़ा खसिबा, भूस्खलन हेबार संभावना रहिछि। तासह एही सब जिले में हाराहारी 20 सेंटीमीटर रु अधिक वर्षा हो पारे। एही समय पवनर बेग घंटा प्रति 60 रु 70 किमि पर्यंत रहिबो। झटका पवन 80 किमि पर्यंत रहिबो। एथिसह नुआपड़ा, बलांगीर, बौद्ध, कंधमाल, गंजाम, गजपति जिला को प्रबल रु अति प्रबल वर्षा नै ऑरेंज वार्निंग जारी होईछि। एही समय एही सब जिले में घंटा प्रति 50 रु 60 किमि बेगरे पवन बहिबो। एपरिकी पवन बेग 70 किमि होई पारे बोली पूर्वानुमान करा जायछि। अन्य समस्त जिलागुड़िकरे प्रबल वर्षा नै येलो वार्निंग दिया जायथिबा बेले पवनर बेग घंटा प्रति 40 रु 50 किमि मध्य रहिबो बोली सूचना दिया जायछि। 31 तारिख बेलକୁ ବର୍ଷାର ପ୍ରକୋପ କମିଯିବ। ଏହା ଥିଲା ପାଣିପାଗ ଅପଡେଟ୍।